लाल चंदन का नाम सुनते ही आपके दिमाग में एक ही बात आती है कि ये है दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी। लेकिन नहीं, दुनिया में एक ऐसी लकड़ी भी मौजूद है जो इससे भी 100 गुना महंगी है। आखिर ये लकड़ी कहाँ पाई जाती है और कितने रुपए में मिलती है, चलिए जानते हैं। लाल चंदन की खेती करना भारत में पूरी तरह से लीगल है और तो और 1 एकड़ जमीन में आप करीब 500 से 600 पौधे लगा सकते हैं। लेकिन फिर भी बहुत ही कम लोग इसकी खेती करते हैं क्योंकि इसके एक पेड़ को पूरी तरह से तैयार होने में 12 से 15 साल का वक्त लगता है। वहीं 1 किलो लाल चंदन की लकड़ी की कीमत 8 से 10 हजार तक होती है। लेकिन अफ्रीका में पाई जाने वाली ब्लैकवुड दुनिया की सबसे महंगी लकड़ी है, जिसके 1 किलो की कीमत 7 से 8 लाख रुपए तक होती है क्योंकि इसके एक पेड़ को पूरी तरह से तैयार होने में करीब 60 साल का समय लगता है। और तो और इस लकड़ी से बने ब्लैक फर्नीचर की